नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल एसजे मेडिसिन में। आज हम बात करेंगे बेनाड्रिल कफ सिरप के बारे में। इसके क्या क्या यूजेस है, बेनिफिट्स हैं, प्रिकॉशनरीज, आपको क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं। जानकारी के लिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। और अगर आपने अभी तक इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। बेनाड्रिल सिरप जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है, जिसकी प्राइस देती है 129 रुपये पर 150 ml और इसकी प्राइस होती है 66 रुपये पर 50 ml। इसका यूज़ आप डॉक्टर की सलाह के अनुसार करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। ये सिरप आपको डॉक्टर के प्रिस्क्राइब पे सभी मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा। इसका अगर अपन बात करें इसके कंटेंट के बारे में तो इसका कंटेंट होता है डिफेनहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड, सोडियम साइट्रेट और इथेनॉल सिरप। बेनाड्रिल सिरप एक बेस्ट कफ सिरप है। इसका यूज़ खांसी, सर्दी और गले की खराश को ठीक करने के लिए किया जाता है। इस सिरप में होने वाला सोडियम साइट्रेट एक म्यूकोलाइटिक है जो म्यूकस को पतला और उसको ढीला करता है और ये कफ की चिपचिपाहट को कम करता है। और अमोनियम क्लोराइड एक एक्सपेक्टोरेंट है जो एयरवेज से आपके कफ को बाहर निकालने में आपकी हेल्प करता है, जिससे आपको खांसी में आराम मिलता है। और डिफेनहाइड्रामाइन एक एंटी एलर्जिक है जो एलर्जी के लक्षणों से राहत देता है, जैसे कि आपको नाक बहने की समस्याएं, आंखों में पानी आ रहा हो, छींकने जैसी समस्याओं में राहत देता है। साथ ही आपको बंद नाक की समस्याएं, सामान्य सर्दी जुकाम है, फ्लू है, आपको स्टिफनेस है और चेस्ट कंजेशन जैसी सभी प्रॉब्लम्स में इसका यूज़ काफ़ी आपके लिए कारगर है। इनके साथ ही आपको ब्रोंकाइटिस की समस्या है, आपको सांस लेने में तकलीफ हो रही है या फिर आपको लंग्स इन्फेक्शन हो गया है, तब भी ये सिरप काफ़ी इफेक्टिव है। खांसी के समय आप थोड़ा ध्यान रखें कि आप तेल और घी की बनी चीज़ें और खट्टी चीज़ें अवॉइड करें, क्योंकि इनसे खांसी बढ़ती है। इस समय हो सके तो आप गर्म पानी में नमक डाल के आप गरारे करें और हो सके वहाँ तक आप लिक्विड चीज़ें ज़्यादा यूज़ में लें। इससे आपको तुरंत और बेहतर फ़ायदा मिलेगा। और अगर ले सको तो आप गर्म दूध में हल्दी डाल के पिए, जिससे कि आपको सामान्य सर्दी जुकाम के साथ साथ आपको खांसी में भी फायदा मिले। जान लें अब अपन इसके सावधानियों के बारे में, तो अगर आपको लीवर डिसीज़ है, किडनी डिजीज़ है या फिर आप प्रेग्नेंट लेडी या ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं, तो ऐसी कंडीशन में आप इसका यूज़ करने से पहले डॉक्टर से सलाह जरूर लें, उसके बाद ही आप इसका यूज़ करें। डोज की अगर अपन बात करें तो नॉर्मली बच्चों में से 2 से 2.5 ml सुबह शाम और अडल्ट में से 5 से 10 ml सुबह शाम आपको लेने की कहा जाता है। पर अलग अलग मरीज और उनकी कंडीशंस पर डिपेंड करता है कि इसका वास्तव में डोज क्या होगा। तो बेटर यही रहेगा कि जितना और जैसे आपको डॉक्टर ने बताया है वैसे ही आप इसका यूज़ करें। अब बात कर लेते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में। तो इसके जो कॉमन साइड इफेक्ट आपको नज़र आ सकते हैं वो है नींद आना, चक्कर आना, पेट दर्द होना, सर दर्द होना और आपको एलर्जिक रिएक्शन की स्थिति पैदा हो सकती है। वैसे साइड इफेक्ट कुछ समय के होते हैं, कुछ समय बाद अपने आप ठीक हो जाते हैं और हो सकता है आपको इनके अलावा भी दूसरे कोई साइड इफेक्ट नजर आए। अगर कोई भी दूसरे साइड इफेक्ट आपको दिखते हैं तब ऐसे में आप इसका यूज़ बंद करें और तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।